मिस्टर अनीता जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। कुछ नहीं चाहिए, तुम्हारी मुस्कान ही काफी है। कुछ नहीं चाहिए, तुम्हारी मुस्कान ही काफी है। तुम दिल में बसे रहो, ये अरमान ही काफी है। अनीता जी, हम ये नहीं कहते हमारे पास आ जाओ। हम ये नहीं कहते हमारे पास आ जाओ। बस हमें याद रखना, ये एहसान ही काफी है। ये एहसान ही काफी है।